बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। मौसम में अचानक से बड़ी तब्दीली, बड़ी खुशखबरी। शदीद ख़तरनाक सर्दी और फिर मुसलसल बारिशों, यालाबारी, गरज चमक और तेज़ ठंडी हवाओं के हवाले से बड़ी अहम अपडेट पेश खिदमत है। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए बराए मेहरबानी वेदर लवर्स हमारे इस नए चैनल पाकिस्तान वेदर अपडेट को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, किस तरह से और किस शिद्दत की आने वाले 30 से 40 दिनों के दौरान बारिशें पाकिस्तान में दाखिल होंगी, मुकम्मल सबूत के साथ जदीद वेदर मॉडल्स की रोशनी में वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक आने वाले 48 घंटों के दौरान मगरबी हवाओं के नए सिलसिले के बायस मुल्क के शुमाली पहाड़ी इलाकों कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में भी चंद मकामात पर बारिश और पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी मुतवक्के है। इस दौरान मुल्क के शुमाली इलाकों में ज़बरदस्त बारिश और बर्फबारी का इम्कान है। इस दौरान चंद एक इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ तेज़ बारिश और यालाबारी भी हो सकती है। फिलहाल पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर इलाकों में वेदर लवर्स अच्छी बारिश का इम्कान नहीं। तहम इस सीज़न की सबसे ताकतवर शदीद सर्दी की लहर कल शाम से 20 दिसंबर के दौरान कराची तक कश्मीर मुल्क भर को अपनी लपेट में ले लेगी। जबकि वेदर लवर्स इंतज़ार ख़त्म। आप वीडियो में देख सकते हैं कि इंशाअल्लाह अल्लाह के फजलो करम से दिसंबर के आखिरी हफ्ते से लेकर जनवरी 2022 के दौरान पाकिस्तान के तमाम इलाकों, कोयटा समेत बलूचिस्तान, कराची समेत सिंध, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में ज़्यादा शिद्दत के साथ मुसलसल बारिशें पाकिस्तान में शुरू होने वाली हैं। सर्दियों में ये मुसलसल बारिशें दिसंबर के आखिर से जनवरी और फरवरी के महीने में ज़्यादा शिद्दत के साथ इंशाअल्लाह जारी रहेंगी, जिसके बायस मुल्क के तमाम इलाकों से खुश्क मौसम का मुकम्मल तौर पर खात्मा होगा।